हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू लारिसा रियलटेक। मैं हूं निर्देश मान और आज मैं आपके लिए एक अफोर्डेबल प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन अपडेट लेके आया हूं। और इस अफोर्डेबल की तो काफी सारे लोग वेट कर रहे हैं क्योंकि इसका नया प्रोजेक्ट भी आ रहा है। थंबनेल और टाइटल आपने देख लिया होगा तो आपका टाइम ज्यादा वेस्ट नहीं करूंगा। याशिका 104 की मैं कंस्ट्रक्शन अपडेट लेके आया हूं और इसके बाद बहुत जल्दी मैं याशिका 99A के ऊपर भी वीडियो लेके आने वाला हूं। तो यही आपको अपडेट देना था और हमने व्हाट्सएप कम्युनिटी बना रखी है। 1400 प्लस मेंबर्स उसमें ज्वाइन हो चुके हैं। तो अगर आपने अभी तक उसको ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट के अंदर डाल दिया है, वहां पर जाकर आप आसानी से ज्वाइन कर सकते हो। तो यही अपडेट आपको देना था। अब मैं आपको जो है इसकी एक्चुअल जो कंस्ट्रक्शन अपडेट है वो दिखा देता हूं और आप अपनी आंखों से देखिए कि कितना काम इसके साइट के ऊपर हो चुका है। और पीछे की वीडियो बनाई है उससे कंपेयर जरूर कर लेना, जिससे आपको पता चल जाएगा कि कितने टाइम में कितना काम इन्होंने किया है। तो चलिए इसकी एक्चुअल जो कंस्ट्रक्शन अपडेट है वो देख लेते हैं। तो गाइज आई होप कि आपको याशिका 104 की कंप्लीट कंस्ट्रक्शन अपडेट समझ आ गई होगी। आपको पता चल गया होगा कि कैसे क्या कंस्ट्रक्शन हो चुकी है, साइट पर क्या बन चुका है, क्या नहीं बन चुका है। अभी भी आपका कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके बताना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना और कमेंट करके मुझे बताना जरूर कि आपको ये वीडियो जो है कैसी लगी। और साथ में ही अगर आपको किसी प्रोडक्ट की कंस्ट्रक्शन अपडेट चाहिए या फिर आप कोई प्रोडक्ट की वर्कशॉप चाहते हो, क्योंकि अब जो है वर्कशॉप को काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, बहुत सारे लोगों को पसंद आई है और उनका कहना है कि आप टाइम टू टाइम करते रहा करो, तो वो भी चाहिए तो आप जो है मुझे कमेंट करके जरूर सजेस्ट करना कि उसके ऊपर जो है आप वर्कशॉप लेके आओ, जिससे मैं आपको जो है जल्दी से जल्दी वो वर्कशॉप लेके आ पाऊँ। तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ या फिर किसी नए प्रोजेक्ट के साथ या फिर किसी प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।